السلام علیکم. خواتین حضرات، میں آپ کو شریف شو مبارک ہوں، میں خوش آمدید کہتا ہوں. اور کیسا لگ رہا ہے جو شو آج کل آپ دیکھ رہے ہیں؟ زبردست. اپنے ہاتھوں سے بتائیے گا، ویسے مجھے پتہ نہیں چلتا. جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو میرا سلام، جو نہیں دیکھ رہے ہیں ان کو آپ لوگ بتائیں کہ پلیز دیکھا کریں، اور جو ان کے کہنے پہ دیکھیں وہ ان کو بتائیں. اس بات کو سینہ بسینہ پھیلائیں. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. تاکہ ہمارے پروگرام دیکھنے کی لوگوں کو، یعنی کہ پاکستانی پروگرام دیکھنے کی عادت پڑے، یہ ہم چاہتے ہیں. ہمارے ہاں بجلی کا بحران ہے، کھمبے اداس کھڑے ہیں کیونکہ ان میں بجلی نہیں ہے. کھمبوں کی زبانیں باہر نکلی ہیں بغیر بجلی کے پیاسے منہ لٹکے ہوئے کھڑے ہیں. ان پہ بجلی نہیں ہے. خواتین اپنے کپڑے جو ہے نا ہائی وولٹیج تاروں پہ سکھا رہی ہیں، بجلی نہیں ہے. کوے پرندے آرام سے بیٹھ کے ان پہ جھولتے رہتے ہیں کہ یہ ہمارا کیا کر سکتی ہے. وہ بجلی کو چیلنج کرتا ہے. کوا سوچے آپ، اس پہ چلتا رہتا لوگ دیکھ رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں. تو ہیں کیونکہ ہمارے ملک میں بجلی نہیں ہے نا. میٹر برسوں سے چل نہیں رہے ہیں، وہ اداس. لیکن ایک کتنی عجیب بات ہے کہ سب سے زیادہ جو بجلی ہے، میں آپ کو بتاؤں، اٹلی میں پیدا ہوتی ہے سب سے زیادہ بجلی، اٹلی میں. اور جاپان ایک ایسا ملک ہے جہاں پر اسٹوڈنٹ کے لیے بجلی فری ہے تاکہ وہ راتوں کو پڑھ سکیں، ان کی پڑھائی میں خلل نہ آئے. آپ سوچیں جاپان کی حکومت کی پالیسی دیکھیں کہ اسٹوڈنٹس کو بجلی ہی فری کر دی تاکہ وہ مائنڈ فری ہو کر کے پڑھیں، اور وہ آج رزلٹ بھی دے رہے ہیں. یہ چیز امریکہ میں اتنی بجلی پیدا ہوتی ہے کہ وہ اور تین چار ملکوں کو بجلی بیچ رہے ہیں. ہمارے ہاں ایسا کیوں نہیں ہے؟ ہم اتنے محب وطن ہیں، اتنے جذبہ والی قوم ہیں. ہم لوگ نہ بجلی بناتے ہیں، بنی بنائی بجلی کو چراتے ہیں، بنی بنائی بجلی کے کھمبے اکھاڑ دیتے ہیں، ان پہ کنڈے ڈالتے ہیں. یار ہم لوگ یہ ملک بنا رہے ہیں؟ خدا کے لیے آپ بجلی کی چوری سے بعد یہ مانا کہ مہنگائی ہے، بجلی مہنگی ہے، یہ بھی سوچنا چاہیے اور سبوں. لیکن آپ اس کے اندر ایک تعاون یہ تو کریں کہ چوری نہ کریں. کیونکہ میں پہلے بھی ایک بات یہ بات کہی تھی کہ اگر ہم کوئی چوری کی چیز عبادت میں بھی استعمال کرتے ہیں تو وہ بھی گناہ ہے. بجلی ہمارے یہاں نہیں ہے، گیس ہمارا پتہ نہیں کہاں چلا گیا. پتہ نہیں گیس کے ساتھ کیا ہوا، وہ ہماری زمین میں سے آہستہ آہستہ نکل گئی اور چلا گیا. وہ گیس ہجرت کر گیا یہاں سے. کیوں وجہ؟ کیونکہ ہم بل دینے میں بڑے ماشاءاللہ فراغ دل ہیں. ایک مہینے کا بل آتے ہیں، ایک دن کا دے دیتے ہیں. میں مانتا ہوں مہنگائی ہے، میں مانتا ہوں سب کچھ ہے، لیکن ہم ایسا کیوں نہیں کرتے کہ اپنی ضرورت کی چیز تک اس کو استعمال کریں، اس کے بعد اس کو آف کر دیں. ایک تو ہم بل نہیں دے رہے، اوپر سے ہم اس کا استعمال بھی زیادہ کر رہے ہیں. کہیں تو آپ بھی انصاف کیجئے، ہر بات حکومت پہ مت ڈالیے. حکومتوں پہ کتنی بھی حکومتیں آئیں پاکستان میں، ان پہ مت ڈالیے. کچھ اپنا کریکٹر بھی شو کریں ہم لوگ، ہم سب انکلوڈنگ مائی سیلف، کہ ہم سب لوگوں کو یہ سوچنا چاہیے بجلی کتنی چلانی چاہیے، گیس کتنا استعمال کرنا چاہیے اور کب کرنا چاہیے، دوسرے کو بھی سہولت دیں. یہ ہمارا بہت، یہ صرف چوری کرنا نہیں ہونا چاہیے. تو یہ ایک ہماری سوچ جو ہوگی ہمارے شہروں کو، سب کو روشن کر دے گی. صرف ہماری یہ تھوڑی سی احتیاط اور تھوڑی اس چیز سے اجتناب ہمارے پورے ملک کے دیہاتوں کو بھی روشن کر دے گی. اگر ہم نے یہ روش اپنائی تو ہمارے دیہات بھی روشن ہو جائیں گے، ہمارے ملک کا چھوٹا چھوٹا شہر بھی روشن ہوگا، سب کو روشنی ملے گی. اور اس کے بعد مجھے، کیونکہ ہر ایک کا خیال رہتا ہے، اب ایک خیال جو میرے ذہن میں آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ میرا چینل اشتہار کا منتظر ہے. اشتہارات کھانسو مت، اپنی اپنی کھانسیاں بند کر لو. اور اس ساری چیزوں کے ساتھ ہم سب کا دھیان رکھتے ہیں تو یہ بھی دھیان رکھنا پڑتا ہے کہ یار ہمارے چینل کے کیا کیا ضروریات ہیں. ہماری چینل کی ضروریات ہے بریک. ہم بریک پہ نہیں جائیں گے
अगले हफ्ते हम सब परेशान हो जाएंगे, क्योंकि जब पहली आएगी तो सबके चेक रुक जाएंगे। वो कैसा होता नहीं है, इदारा हमेशा दो दिन पहले चेक भिजवा देता है, मगर ये मैं इसलिए कह रहा हूँ ताकि ये आदत उनमें आ जाए। तो दोस्तों, ज़रूरत है वक्त की, ज़रूरत है प्रोग्राम की कि मेहमान भी चेंज हो ताकि वो आ सकें, आप तक पहुँच सकें। लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, बड़ा छोटा सा शॉर्ट ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, किसी के साथ मत जाइएगा, आजकल हालात ख़राब हैं। विल बी राइट बैक, डोंट गो एनीवेयर। काफी ब्रेक, जब हम ब्रेक पे गए थे तो हम आपको बिजली चोरी से मना करके गए थे और आपको समझाया था कि बिजली किस किस मुल्कों में कितनी पैदा होती है। इसी तरीके से अब हम आपको पाकिस्तान के बारे में बताएंगे। पाकिस्तान में अच्छी लीडरशिप बड़े बड़े गैप के बाद आती है, और अच्छी लीडरशिप वो होती है जिस लीडर के अंदर वलवला भी हो, जज्बा भी हो, और फिर उसका कैरेक्टर भी जो है ना वो उस पर कोई स्पॉट ना हो, और फिर वो बोलता भी हो, बेदरेग बोलता हो, दिलेरी से बोलता हो। और वो लीडर आप देखें हमारे में जो गुजरे हैं, उनमें ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद का नाम है कि जो बोलते थे और अक़वामे मुत्तहिदा में भी। जैसे इंसानों में उसकी नस्ल चलती है, ऐसे लीडरशिप के बाद के जो लोग होते हैं वो अपने लीडर को जो फॉलो करते हैं तो उनके अंदर वो रंग ज़रूर आता है। हम देखते हैं सारी चीज़ें तो हमारे जहन में एक चीज़ आती है, एक शख्सियत आती है जिसे हम टेलीविज़न के डिफरेंट चैनल्स के ऊपर देखते हैं कि वो बड़ी बेबाकी से, बहुत चाहे वो कोई भी इदारा हो, कितना ही पावरफुल हो, कितना ही बाअसर हो, कितना ही उससे खतरात हों, लेकिन इनकी ज़बान हक और सच कहने से बात नहीं आती है। आपकी भरपूर तालीम है, वो सारी बातें जो उनकी है मैं बाद में उनसे आपके सामने पूछूंगा, लेकिन फ़िलहाल मैं सिर्फ उनका नाम इसलिए ले रहा इनसे उनको इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ ताकि आपकी समझ में इंशाल्लाह नाम से ही शख्सियत आ जाएगी। बहुत सारी तालियां हमारे पाकिस्तान की एक अच्छी आवाज़ जो हक़ के लिए उठती है, हक़ की बात करती है, और वो उससे उन्हें कोई बाज नहीं रख सका। आपकी भरपूर तालियां जनाब मोहतरम फैसल रजा आबदी। फैसल भाई कह सकता हूँ आपको? जी बिल्कुल, आप मैं आपको हमेशा अपना बड़ा भाई तसव्वुर करता हूँ। बड़ी मेहरबानी। मैं आपसे आपको सबसे पहले तो आज हमारे शरीफ शो में, शरीफ शो मुबारक हो, मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ और बड़ा मशगूल हूँ कि आप वक्त निकाल के तशरीफ लाए। मैं आपके ऑडियंस को ये बताऊं कि मैं बचपन से आपका फ़ैन हूँ। देखिए बचपन कह के ना इन्होंने मुझे तो 70 के आगे कर दिया। उसकी वजह ये है कि आपके जितने ड्रामे आते थे वो मैं पर्सनली ख़ुद ऑडिटोरियम में जाके देखा करता था। बसा औकात जो है इतना रश होता था कि टिकट ब्लैक में लेने पड़ते थे और हम 3-3 घंटे लाइन लगा के लेते थे। और देखो ना, हम आप उस वक्त लाइन में खड़े होते थे, आज हम लाइन में खड़े हुए हैं। आपसे मुलाकात, लेकिन आपसे मुलाकात के लिए अब हम लाइन में खड़े हो जाते हैं। नहीं, आप एक लीजेंड हैं पाकिस्तान के लिए और मैं आपको बहुत, यानी कि आपके पास बैठ के आपके प्रोग्राम में आके, दरहकीकत एक बचपन से ख्वाहिश थी वो पूरी हुई मेरी कि मैं आपसे मिलूँ। और मैं पाकिस्तानी कौम के लिए आपको एक सरमाया तसव्वुर करता हूँ, इसमें किसी उम्र की कैद नहीं। थैंक यू वेरी मच, सोना जरूर सर। एक बात है जो मुझे इनकी पसंद है वो ये बात है कि एक तो ये प्रोग्राम में इनके पास 10 अगर मेहमान बैठे हो तो उस प्रोग्राम में 10 के 10 से ये उलझे हुए होते हैं
और 10 से 10 को ये लॉजिकल वो जो है ना जवाब दे रहे होते हैं, और कहीं भी जो है इनकी किसी कोई भी सब्जेक्ट शुरू होता है इनको उस पर 10 तरस हासिल है। और आप जब गुफ्तगू करते हैं तो ऐसा लगता है जैसे आप सब लोगों ने बैठ के पहले प्रोग्राम की एक रिहर्सल की है, यानी इतना आपका फ्लो होता है बात करने का, अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे अच्छी बात आपको, आप पीपल पार्टी में माशाल्लाह, और पीपल पार्टी के इस वक्त भी आप माशाल्लाह, अब सियासत से किनारा कशी कर ली है, लेकिन बहरहाल जब एक बार जिससे वाबस्तगी रख लें तो फिर कब्र और मौत वो रिश्ता तोड़ती है, तो जियाला हूँ, जियाला था, जियाला रहूँगा इंशाल्लाह। लेकिन पॉलिटिक्स आपके नाम से बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई है, बल्कि आपकी पहचान है, अपनी पहचान को क्यों आप वो कर रहे हैं ये मुझे बताइए। मैं शुरू से इस फलसफे पे चलने वाला शख्स था कि आदमी आए, अपना वक्त पूरा करे और फिर आने वाली यूथ के लिए वो जगह छोड़े। अगर हम मतलब सियासतदान देखें, 60-70 साल से लोग हैं सियासत से वाबस्ता मुंसलिक और वो सियासत करते गए, लेकिन उन्होंने अपनी अगर वो जगह अपने नौजवान बच्चों के लिए खाली की होती या आने वाली यूथ के लिए खाली की होती तो इस मुल्क को एक नया मुस्तकबिल मिलता, एक नई सोच मिलती। हर शख्स अपने साथ सोच लेके आता है, तो मैं ये समझता हूँ कि इस पार्लियामेंट पे जो है, जो मेरी सीट है, इस पे अब किसी नौजवान का हक है कि वो आए और वो अपने मुल्क से उसकी तरक्की के लिए उस सोच को मुंसलिक करे और मुल्क को तरक्की की तरफ लेके जाए। उसकी वजह ये है कि अगर मैं भी हर्डल बन के बैठ गया तो फिर आने वाले को पता नहीं कितना तवील इंतज़ार करना पड़े। आपको तो पता है कि मुतवसत तबके से परवान चढ़ने वाले नौजवानों के लिए इस नहज तक पहुंचने में कितनी मुश्किलात आती हैं, वो मैं फेस करके गया हूं, इसलिए मैं उनके लिए रास्ता बना रहा हूं। सियासत से तो कोई भी रिटायर होना नहीं चाहता, नहीं होना चाहता, वो जिंदगी से रिटायर हो जाता है। सियासत से नहीं होता, सियासत से उसी दिन रिटायर होता है जिस दिन जिंदगी से रिटायर होता है, बस वो उस दिन रिटायर होता है, उससे पहले नहीं होता। लेकिन आप एक बिल्कुल भरपूर टाइम में, अपने वक्त में, पीक टाइम आपका, पॉपुलरिटी के हिसाब से भी, आपकी एफर्ट के हिसाब से भी, आपकी काबिलियत के हिसाब से भी, आपका दिस इज योर पीक टाइम, यू नो आप, मगर आप उसको इसलिए छोड़ रहे हैं कि एक यंग जनरेशन जो वेटिंग लिस्ट में है और मुद्दत से है, आप चाहते हो वो भी आ गया है। जी हाँ, और एक और सोच भी है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सियासत से ज़्यादा मुल्क की बका जो है वो ख़तरे में है, और मैं एक पाकिस्तानी बन के अब इनसे निमटना चाहता हूँ, इन तमाम कुव्वतों से, और इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के हथियार के साथ अपनी अफवाज पाकिस्तान को मजबूत करके इंशाल्लाह इस बैरूनी एजेंडे को नाकाम बनाऊँगा, और ये दिखाऊँगा कि जंग लड़ने के लिए ना किसी सीट की ज़रूरत है, ना ओहदे की, ना पार्लियामेंट की। जंग लड़ने के लिए सिर्फ एक चीज़ की ज़रूरत है सरहदों के अंदर, वो है पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड की। एक पाकिस्तानी खड़ा हो जाए तो बड़े से बड़े फिरौनों की नज़रें नहीं उठती। बिजली की चोरी में जो है विश्व का आदाद और शुमार बताए गए थे, बेशुमार चोरी हो रही लाइट, मगर वो लोग कहते हैं इतनी महंगी हम ले नहीं सकते। आप कोई ऐसा कोई फार्मूला अब तक क्यों नहीं बना कि जिससे ये मसाइल भी हल हो? करप्शन एक फैशन है, यहाँ रिश्ता भी उस वक्त दिया जाता है जब ऊपर की आमदनी पूछ ली जाती है, ये हकीकत। तो क्या आपने अभी तक इसीलिए शादी नहीं करी कि लोग आपसे ऊपर की आमदनी पूछ लें? तो शादी का भी कोई इरादा नहीं भाई? नहीं, ऐसी बात नहीं है, इंशाल्लाह बहुत जल्द अब सियासत छोड़ दी है तो जाहिर सी बात है कारोबार को अब एक नई सियासत घर में शुरू हो जाएगी, वो सबसे बड़ा मसला है। पाकिस्तान में इस वक्त एक कोराम की कैफियत है, महंगाई का एक बड़ा अजाब है, और चीज़ें मैसर नहीं है लोगों को, और जो चीज़ें हैं वो मतलब उसमें मैंने अभी इंट्रो में ये बात की है कि हम अपना किरदार भी भूल गए हैं। आवाम, चलो लीडरों से शिकायत बाद में करें, आवाम भी तो चोरी कर रही है। बिजली की चोरी में जो है विश्व का आदाद और शुमार बताए गए थे, बेशुमार चोरी हो रही है लाइट, मगर वो लोग कहते हैं इतनी महंगी हम ले नहीं सकते। आप कोई ऐसा कोई फार्मूला अब तक क्यों नहीं बना कि जिससे ये मसाइल भी हल हों? उमर भाई, ये बेसिकली मनोसलवा की दास्तानें जो हैं वो कौम लेके चली, और आज जब एक पाकिस्तानी की सोच ये हो जाए कि उसने सुबह निकलना है और शाम को दूध दलिया सब्ज़ी इसके अखराजात पूरे करके फिर हैवी मेडिसन्स और एजुकेशन, मतलब एक उसके अंदर रसद चाहिए होती है आदमी को, और आपकी सोसाइटी के अंदर जो है वो करप्शन एक फैशन है, माजरत के साथ करप्शन एक फैशन है। यहाँ रिश्ता भी उस वक्त दिया जाता है जब ऊपर की आमदनी पूछ ली जाती है, ये हकीकत है। अच्छा, तो क्या आपने अभी तक इसीलिए शादी नहीं करी कि लोग आपसे ऊपर की आमदनी पूछ लें?
नहीं और आपकी ऊपर की आमदनी है नहीं, मैं तो शादी की इतनी ताखिर की वजह क्या है? देखिए थोड़ा सा हमें दुनियादारी भी निभानी है। जब आदमी ऐसी कुव्वतों के साथ नबर्द आजमा हो जो मुमलिकत और आइन के सरन खिलाफ हों और वो इंसानियत को कत्ल करें, और जब आप उनके सामने खड़े होते हैं तो आपको बेशतर मसाइल का सामना करना पड़ता है। टेलीविज़न पे हंसते हुए लोगों की अगर ज़ाती ज़िंदगी में आप मेरे गुज़िश्ता 5 साल जाके देखें तो उसमें या तो मैं अपने आप को बचा सकता था या अपने साथ रहने वाली को बचा सकता था। तो आपने चूज़ किया? मैंने ये चूज़ किया कि ठीक है फ़िलहाल जब तक ये जंग, जब तक ये कौम ना जाग जाए, बेसिकली ये 3 दिन में भूल जाने वाले लोग जब तक इस चीज़ पर बावर ना हो जाएँ कि इंसानियत के दुश्मनों से सब मिलकर यकजा होकर लड़ सकते हैं, तो मैंने पूरी तवज्जो उस तरफ दी। तो शादी का भी कोई इरादा नहीं भाई? नहीं ऐसी बात नहीं है, इंशाल्लाह बहुत जल्द। अब सियासत छोड़ दी है तो जाहिर सी बात है कारोबार को अब एक नई सियासत घर में शुरू हो जाएगी, वो सबसे बड़ा मसला। आपकी सोच बहुत अच्छी है, आप जाहिर है हुकूमतों में मुख्तलिफ अहदों पर रहे हैं, सेनेटर भी आप अभी हैं? सेनेटर? मैं अभी सेनेटर हूं। सेनेटर हैं, उसके बाद आप वजारतों में भी रहे माशाल्लाह? वजारतों में नहीं रहे, एडवाइजरी कमेटीज में रहे हैं आप? मैं एडवाइजरी कमेटीज में रहा हूं, मैं कोर कमेटी में रहा हूं पीपल्स पार्टी की, मैं सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में रहा हूं, मैं कराची का प्रेसिडेंट रहा हूं माशाल्लाह। और मजदूरों के जितने अफेयर्स थे वो मैं देखा करता था, मजदूरों के, मजदूरों के जितने मामलात होते हैं माशाल्लाह। और मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि कराची के अंदर जितनी भी कच्ची आबादियां, गोठ देहात, कच्चे देहात, पक्के देहात, तकरीबन 1.25 करोड़ लोग जो बसते हैं, ये पंचतन पाक का लाख एहसान है कि जरदारी साहब ने उनको नवाजा और वो ड्यूटी मेरे ज़िम्मे है, और मैंने आपके 1.25 करोड़ लोगों को मालिकाना कूक दे के जो जहाँ जिस घर में बैठा था उसको मालिक। वाह बहुत खूबसूरत है। उसकी वजह उमर भाई, यहाँ ये सोच डाली गई थी कि उर्दू बोलने वाले जो है पख्तूनों को दरबदर करना चाहते हैं, बिल्डोज़र लेके आ जाते हैं, बलोचों की आबादी हटा देते हैं, सिंधियों को गोट तबाह कर देते हैं। तो मैंने उस सोच को ख़त्म करने के लिए अपनी क़यादत से जब ये सोच पहुँचाई तो क़यादत का ये फार्मूला पहले ही तैयार बैठा था, बात थे काम करने की। तो मैंने ये खिदमत अपने ज़िम्मे ली और 3 माह के रिकॉर्ड मुद्दत के अंदर ये 1.25 करोड़ लोगों को ट्रांसपेरेंट, जिसको मैंने जलसे में इज़हार कराया, किसी का 1 रुपया भी नहीं खर्च हुआ, और अपनी क़यादत की दी हुई इस तोहफे को आवाम तक पहुँचा के इस तासुर को ज़ाहिल किया कि तुम्हें निकालने वाला कोई उर्दू स्पीकर नहीं है, बल्कि तुम्हारे घरों को पुख्ता करने वाला जो है ना वो एक उर्दू स्पीकर है। तो हर किसी को एक तरह से ना सोचा। और मैंने अपने मकतब फ़िक्र के लोगों को और अपने उर्दू बोलने वालों को लोगों को ये बताया कि देखो मुझे जो सबसे ज़्यादा वोट दी है ना वो दियोबंदी पख्तूनों ने दी है, तो अगर वहाँ नफरत होती तो वो मुझे वोट नहीं देते। बिल्कुल सही। तो इसलिए जो लोग ये नफरतें पैदा कर रहे हैं ना, बस इन पे नज़र रखो, बाकी नीचे पाकिस्तान में किसी ग्रास रूट के ऊपर कोई नफरत नहीं है, हम सब मिलके रहना चाहते हैं और ये सबका पाकिस्तान है। कभी आप ये कह सकते हैं कि रोमांस आपकी ज़िंदगी में आया? आपकी ज़िंदगी में बहस, गुस्सा, ऐलानात, ये वो, आप इतनी इतनी बड़ी फाइलें ले करके शोज में आते हैं, मैं तो खुश नसीब हूँ आज कोई फाइल नहीं लाया अपन रजा वरना मैंने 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 अपने पास आ रहा था ना वो खुद अपनी जात में एक फाइल है। अच्छा मेरी और आपके लिए, जब मैं घर से निकल रहा था, हम उस तरफ भी आते हैं रोमांस की तरफ, मैं जब घर से निकल रहा था तो एक बहुत काबिल शख्स, बहरहाल मैं उसको यहाँ कोड नहीं करूँगा, वो मुझे मिला, कहाँ जा रहे हो? मैंने कहा मैं उमर भाई के पास जा रहा हूँ। कहने लगा उसको किस नज़र से देखती हो? मैंने कहा बस इस दुखी इंसानियत के अंदर जो मुस्कुराहट बिखेर देना ये सबसे बड़ा जिहाद है मेरी नज़र में। और उमर भाई के लिए मैं ये कहूँगा कि अगर इस शख्स को जो है ना कब्रिस्तान में खड़ा कर दो ना तो ये मुर्दे भी हंसा दे। सोचो यार मैं खड़ा हूँ, कब्र में से कोई मुंह निकले, कब्र में से दो हाथ निकले, वेरी गुड वेरी गुड, यार क्या हो गया। अच्छा फैसल भाई, हम सवाल लेकर आए थे वहाँ से, फिर इधर हम आ गए। रोमांस सवाल वो था मेरा, रोमांस, रोमांस। देखिए ये अगर रोमांस ना हो ना इसका मतलब है बंदा एबनॉर्मल है। बहुत किए हैं, बहुत किए रोमांस ही किए पहले, और क्या किए? बहुत किए, बहुत किए। उसकी वजह ये है कि उस वक्त भी आप फाइलें लेके साथ जाते थे। ये देखिए आपकी मोहब्बत में, पहले बता दूं मैं आपको, ये लिखा है मैंने सारा आपकी मोहब्बत में, पढ़ लीजिए आप। इसमें 4 नंबर फाइल खोलिए, देखिए आपको पता चलेगा मैं आपके बारे में रात को 2 बजे से लेकर के 4 बजे तक क्या सोचता था, 7 बजे से लेकर 8 बजे तक मैंने क्या सोचा, मैंने जो सोचा मैंने इसके अंदर लिख दिया। और आज आप देख लीजिए और अपने घर वालों को भी दिखा दीजिए, जगाइए अपने बाबा को, कराइए उनसे मेरी बात।
मैं वो नहीं हूँ कि मोहब्बत करके भूल जाऊँ, मैं लिख लेता हूँ। 3780 मरतबा तुमने मेरा फ़ोन नहीं उठाया, ठीक। 2721 मरतबा मैं तुम्हारी गली के नुक्कड़ पर रहा। 1708 मरतबा काली चेक गेट पर खड़ा रहा, तुमने नहीं देखा। अब मुझे बताओ जाति किसके, तुम्हारी या मेरी? मैं आवाम पर फैसला छोड़ता हूँ। विद एक्सक्यूज, मुझे तो लगता है आपका लव भी ऐसा ही होगा, जज्बाती किस्म का, हक की बात करने वाला। गुजारिश करूं कि मैंने जो भी आप सॉफ्ट सॉफ्ट मोहब्बत करने वाले हैं, था सॉफ्ट जो होती था। है आप कितनी प्यारी लग रही है, इस तरह के हैं या इस तरह के? सुनो भाई, प्यारी लग रही हो आज तुम्हें या इस तरह के हैं कि आज फिर कह रहा हूँ महफिल में बहुत प्यारी लग रही हो तुम? कौन से टेम्पो में है आप? मैंने तीनों में नहीं कहा, मैंने तीनों में कभी नहीं कहा। नहीं है साइलेंट मैसेज पे? नहीं। अब चले आपने पूछ लिया तो मैं आपको बताता हूँ। उमर भाई, मैं एक सेल्फ मेड आदमी हूँ। मैंने छोटी छोटी नौकरियाँ बहुत की हैं और साथ में तालीम भी कंटिन्यू की, लेकिन मेरी असल जो तालीम है वो 5 साल की जिला वतनी के दौरान, जो मैंने एक बंद कमरे में किताबों को अपना दोस्त बनाया। लेकिन उस वक्त चूँकि मेरे पास पैसे नहीं थे तो किसी ने लिफ्ट ही नहीं कराई। हाय हाय, सीधी बात है ना इसमें? सही बात है, सही बात। और जब पैसे आए और कारोबार शुरू किया और साहिब हैसियत हुए तो फिर आज़ादी सलब हो गई। खाजन रात, हम जो गुफ्तगू कर रहे हैं या हम अपने फॉर्मेट से हट के कर रहे हैं, इसलिए कि हमारे पास ये बेहतरीन मौका है कि हम इस पर भी बात करें। और हम हमेशा मुल्क का तो मैं हमेशा जिक्र करता हूँ और करता रहूँगा इंशाल्लाह, लेकिन एक चीज़ है जो मेरी ज़िंदगी में ऑक्सीजन से भी ज़्यादा अहमियत रखती है, वो है वो कमर्शियल ब्रेक, जिससे मेरे इदारे को ऑक्सीजन मिलता है।